हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? होप यू गाइस फिट एंड फाइन। मेरा नाम पवन है और आप देख रहे हैं डिवाइन प्रॉपर्टी। सो पहले तो आपको बोलूंगा मैरी क्रिसमस। और इस क्रिसमस वीक पे आपके लिए लेके आया हूँ मैं एक नहीं, दो नहीं, तीन गिफ्ट। इस बार तीन गिफ्ट देने वाला हूँ और वो सारे मैं बताने वाला हूँ प्रॉपर्टी पे जाके। और आज मैं आपको एक फ्लैट नहीं, दो फ्लैट नहीं, काफ़ी सारे फ्लैट दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में एंड तक जुड़े रहना। ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे इस वीडियो को, हम छोटे छोटे क्या हालत है आपको शॉर्ट्स दिखाएंगे फ्लैट्स के, और उसके साथ आपको प्राइस भी बताएंगे और साथ में जो गिफ्ट्स हम उसके साथ दे रहे हैं वो भी बताएंगे। सो वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि आप स्किप करोगे तो आप हो सकता है वो ऑफर मिस कर दो, क्या ऑफर देने वाले हैं। और अगर आपको किसी भी फ्लैट की पूरी वीडियो चाहिए तो हमारे नीचे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे अपने व्हाट्सएप पे आप उसे मंगवा सकते हैं। और आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं हम फ्लैट के ऊपर। थैंक यू। सो पहुंच चुके हैं अपने फ्लैट पे और फ्लैट देख ही पा रहे होंगे, बहुत ही शानदार है। इस फ्लैट की हम पहले भी वीडियो बना चुके हैं। अगर इसकी वीडियो देखनी है तो आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप पे नंबर्स पे व्हाट्सएप करिए, हम आपको वीडियो का लिंक भेज देंगे और अपनी जो हमने शॉर्ट वीडियोस बनाई हुई हैं वो भी आपको दे देंगे। अगर आपको पहले ही देखनी है तो आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए। सो अब मैं इसका गिफ्ट बता दूं। गिफ्ट जो है इसका प्राइस भी रहेगा और तीन चीज़ हम जो गिफ्ट में देने वाले हैं। पहला रहेगा LED टीवी प्लस एक फ्रिज प्लस एक वॉशिंग मशीन। तो ये चीज़ें हम सारे फ्लैट में, आज मैं आपको एक नहीं दो तीन फ्लैट दिखाने वाला हूँ और सब फ्लैट्स के अंदर ये ऑफर आपको मिलेगा। और थोड़े प्राइस भी हमने कम किए हैं सिर्फ आप लोगों के लिए, और ये सिर्फ लिमिटेड पीरियड ऑफर है। इन न्यू ईयर से पहले आपको आना होगा, बुकिंग देख करानी होगी तो आपको ये ऑफर का फ़ायदा उठा पाएंगे। न्यू ईयर के बाद आएंगे तो ये ऑफर आपको नहीं मिलेगा। सो प्लीज़ ट्राई कीजिएगा कि थोड़ा सा टाइम अपना घर खरीदने के लिए निकाल पाएँ। सो अब मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट फ्लैट की तरफ। और इस फ्लैट की अगर वीडियो देखनी हो तो प्लीज़ व्हाट्सएप ज़रूर कर देना हमें, याद से भूलना मत। चैनल को लाइक भी करना और सब्सक्राइब भी कर देना। थैंक यू। अब मिलते हैं नेक्स्ट फ्लैट की तरफ। चलो पहुंच चुके हैं अपने दूसरे फ्लैट की तरफ। तो आपको मैं पहले भी यहाँ पे दिखा चुका हूँ, पर उस टाइम पे पार्किंग की तरफ काम चल रहा था। तो आज मैं दिखाना चाहूँगा पार्किंग एरिया कैसा है। जो इसकी एंट्री है वहाँ से रहेगी गेटेड, दोनों साइड आपके गेट लगेंगे। एक गेट हमने लगा चुके हैं, ऑलरेडी फिक्स कर चुके हैं। दूसरा गेट हम जैसे काम ये आपका नीचे का काम पूरा हो जाएगा, रोड का काम पूरा हो जाएगा, फिर हम वहाँ उस तरफ भी गेट लगा देंगे। सो आपको मैंने फ्लैट जो दिखाया था वो ये वाला था फ्लैट, और इसका जो प्राइसिंग दी थी मैंने आपको 24 लाख रुपए दी थी। तो आज मैं इसके अंदर आपको प्राइसिंग जो है इसकी प्राइसिंग थोड़ी सी कम करते हैं। 23,70,000 में हम ये फ्लैट देंगे। साथ में ही आपको 3 गिफ्ट जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था वो सारे तीनों गिफ्ट आपको मिलने वाले हैं। तो गेटेड कम्युनिटी के अंदर पार्क के पास और कार पार्किंग सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। पार्क भी है, आपका रोड से भी बहुत कम डिस्टेंस है, मेट्रो के भी पास है, सोसाइटी के अंदर है, CCTV कैमरा की फैसिलिटी हम देंगे यहाँ पे। सो आज इसका पार्किंग का व्यू देखिए। मैं फ्लैट पे आपको क्या अगर फ्लैट की वीडियो देखनी है तो आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो नीचे दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं। फ़ोन करिए और हम आपको वीडियो सेंड कर देंगे। थैंक यू। सो पहुंच चुके हैं अपने तीसरे फ्लैट की तरफ। ये भी हमारा 2 BHK है। और पहले तो मैं आपको इसकी गली दिखाऊंगा, कितनी शांत है गली। आप सुन सकते हैं आसपास कोई भी शोर शराबा है, कुछ भी नहीं है। गली भी जो है 20 फीट की है। हमारी सामने ये वाली बिल्डिंग है, इसकी भी हम पहले वीडियो बना चुके हैं। सो आपको अगर पूरी वीडियो देखनी है तो आप आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं, आपको वीडियो मिल जाएगी इसकी। और नहीं तो आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। फ़ोन कीजिए, हम आपको क्या हालत है व्हाट्सएप पे आपके व्हाट्सएप पे सेंड कर देंगे वीडियो इसकी। तो अब बात करें इसके प्राइस की। प्राइस जो हमने पहले दिया था 27 लाख था, और इसका भी थोड़ा सा प्राइस अब कम कर देते हैं। और आपको गिफ्ट तो जो मैं पता ही होगा क्या देने वाला हूँ मैं, गिफ्ट जो दे रहे हैं हम वो इसमें भी आपको मिलेगा। सो जो इसमें सिर्फ 2 ही फ्लैट बचे हैं और दो ही फ्लैट बचे हैं, और उनके लिए प्लीज़ जल्दी आइएगा। सिर्फ 2 फ्लैट है 70 स्क्वायर यार्ड में, कहीं नहीं मिलेगा आपको इस प्राइस के अंदर और गिफ्ट्स के साथ। और ये ऑफ़र जो वैलिड है सिर्फ 1 तारीख के लिए वैलिड है। उसके अंदर हम इसका जो प्राइस है हमने जो कम किया है, इसका राउंड हमने कर दिया है 26,70,000 रुपये, प्लस आपको गिफ्ट्स मिलेंगे। सो मिलते हैं अब ऑफिस में, थोड़ी इन्फॉर्मेशन देता हूँ मैं अपने और भी चीज़ों के बारे में। ठीक है, थैंक यू। पहुंच चुके हैं हम अपने ऑफिस में। सो थोड़ी सी डिटेल्स मैं फिर से दूंगा। जो मैं तीनों प्रॉपर्टी के बारे में एक बार बता देता हूँ। एंड सॉरी, मैं आपको और भी प्रॉपर्टी दिखाने वाला था, बट थोड़ा टाइम के इशू की वजह से मैं नहीं दिखा पाया आज आपको। सो आप प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोज़ आपके पास सबसे पहले तभी पहुँचेंगे जब आप बेल आइकन को प्रेस कर देंगे। तो जल्दी जल्दी बेल आइकन को प्रेस कीजिए
एंड अब मैं बताता हूँ थोड़े से फिर से डिटेल्स, प्रॉपर्टी की थोड़ी सी डिटेल्स देता हूँ आपको। जैसे कि सबसे पहले जहाँ पहुँचे थे हम, वो हमारी 60 गज का फ्लैट था हमारा। और उसका जो प्राइस हमने दिया था आपको 24.5 लाख रुपए। पहले जो उसका प्राइस था, प्रीवियस प्राइस जो उसका था, वो हमारा था 25 लाख रुपए। बट अभी हम आपको ऑफर के साथ 24.5 प्लस आपको उसमें 3 गिफ्ट्स जो मैंने आपको बताया था, एलईडी टीवी प्लस आपको फ्रिज प्लस आपको हम एक वॉशिंग मशीन देने वाले हैं। दूसरा जो हम गए थे सोसाइटी के अंदर गए थे, हमारी एक सोसाइटी है प्रॉपर बिल्डअप, उसके अंदर हम आपको बहुत ही सस्ते में फ्लैट दे रहे हैं 23,70,000 के अंदर। और उसके अंदर जो आपको गिफ्ट्स हैं वो उसके अंदर भी आपको मिलेंगे। और तीसरी जो दिखाई थी मेरी 140 गज की साइट थी, उसमें आपके 70 गज के फ्लैट थे, उसमें सिर्फ 2 ही फ्लैट बचे हैं। सो प्लीज़ हरी अप, उसको जल्दी से जल्दी, अगर आपको सब बड़े साइज़ में 2 BHK चाहिए तो जल्दी से जल्दी फ़ोन करें। और नीचे दिए गए नंबर पे आप वीडियो मंगाएं, फ्लैट की फ़ोटोज़ मंगाएं, देखें और उसके बाद विजिट ज़रूर करें, क्योंकि आप देखेंगे तो उसको पसंद करके जाएंगे। जो पहले उसका प्राइस था हमारा 27 लाख था, अब जो हमने उसका प्राइस कर दिया है 26,70,000 रुपीज़। सो उसके अंदर आपको प्लस गिफ्ट्स हम आपको देने वाले हैं। जो हमारे बचे हुए 2 फ्लैट है सिर्फ उसके अंदर हम दे रहे हैं। तो थैंक यू, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो पे। जाने से पहले आप चैनल को लाइक ज़रूर, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना। थैंक यू।